क्या होगा जब माइक्रोवेव में ही आग लगा के रख दे तो। इस वीडियो का क्रेडिट नील रेड वालों को जाता है, तो चलो देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले एक माचिस की तिल्ली को जलाते हैं और फिर इसको माइक्रोवेव में रखते हैं और इसी के साथ में इसके ऊपर एक बीकर रखते हैं और 16 सेकंड का टाइमर लगा देते हैं। अब माइक्रोवेव में भयानक आवाज सुनाई देती है और ये बिजली के चमकने की तरह होता है। माइक्रोवेव में अंदर देखते हैं तो कुछ ऐसा सीन होता है।